हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम बात करेंगे ओप्पो A3 Pro में अगर आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम आती है, लाइक आपका साउंड नहीं आता बिल्कुल भी या फिर लो आ रहा है, तो कैसे आप लोग यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल प्लीज़ सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकॉन। देखिए, दो मेथड का आपको यूज़ करना है जिससे आप यह प्रॉब्लम को डेफिनेटली सॉर्ट आउट करेंगे। पहला आपको जाना होगा सेटिंग्स पे। एक बार आप लोग अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करके देख लीजिएगा, हाईली चांस है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। या फिर अगर ये तरीका काम ना करे तो आपको एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक करना है, देन आपको स्क्रॉल डाउन करके बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करना होगा, रीसेट फ़ोन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे जो आपको सेकंड ऑप्शन मिलता है रीसेट ऑल सेटिंग्स का, इस पर क्लिक करके आपको अपने इस मॉडल की जो ऑल सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करना है। ठीक है, ऑल सेटिंग्स को क्यों रीसेट करना है, इसमें होगा क्या, जो भी गलत एक्टिविटी की वजह से आपको प्रॉब्लम आ रही थी सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आपकी प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी। इसमें आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, तो आपको निश्चिंत रहना है। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।